कर्नाटक के घने जंगलों में बसा एक आदिवासी गांव। नाम है काला जंगल। यहाँ के आदिवासी प्रकृति को अपनी देवी मानते हैं और साल में एक बार भूत कोला का आयोजन कर पंजुरली देव को प्रसन्न करते हैं। उनका विश्वास है कि संकट में देवता चेतावनी देकर रक्षा करते हैं, लेकिन इस बार चेतावनी नहीं, शाप आया। बारह साल का अर्जुन जंगल से गांव लौट रहा था। झाड़ियों से एक सुनहरा सियार तेज हवा की तरह निकल गया। भूरे आंखों वाला सियार, अशुभ संकेत। तभी नजर पड़ी कबीले के नायक कालिया के परिवार पर, जो सामान बांधकर जा रहे थे। नायक चाचा, कहाँ जा रहे हो? पिताजी के बाद जंगल की सुरक्षा की जिम्मेदारी तो आपकी है ना? जिम्मेदारी थी बेटा, लेकिन अब हमारी जान पर बनी है। काला जंगल की रक्षा जिनके हाथ थी, उन्हीं के प्रकोप ने सबको खतरे में डाल दिया। रोज नई घटनाएं हो रही हैं। मैं परिवार को खतरे में नहीं डाल सकता। और तुम अर्जुन, काला जंगल छोड़ दो। तेरे पिता मुखिया थे, वो न बचे तो बाकी का क्या? अर्जुन ने गांव खाली होते देखा। एक महीने पहले पिता रविंद्र की मौत का रहस्य मन में कौंधा। घर पहुंचा तो मां कमला से पूछा, माँ, तुमने कहा था पिताजी की मौत सर पर लकड़ी गिरने से हुई, लेकिन मोहन चाचा कुछ और बता रहे थे। क्या बताती बेटा? तेरे बाबा ने गांव की सुरक्षा की कसम खाई थी और उसी ने उनकी जान ले ली। अर्जुन की उत्सुकता भड़की। मां ने एक साल पुरानी घटना सुनाई। एक साल पहले पंजुरली देव के लिए पूरे गांव में तैयारी, लेकिन उत्सव से 2 दिन पहले जंगल में तंत्र मंत्र का सामान और नरमुन मिला। मुखिया जी, कल रात जंगल में नरबली हुई। भूत कोला से पहले अपशगुन, गांव अपवित्र हो गया। पूजा कैसे करेंगे? घबराओ मत, मैं पता लगाऊंगा। पंजुरली देव सब जानते हैं। हमने गलत नहीं किया, प्रकोप क्यों? 2 दिन बाद भूत कोला। ढोल नगाड़े, नर्तक झूम रहे। मुकुट, लाल चेहरा, डरावनी आंखें। एक नर्तक जीभ पर गर्म चिमटा सता रहे, दूसरा आंख में कील ठोंक रहा। अचानक नर्तक कांपने लगा, आंखें ऊपर चढ़ी। पंजुरली देव आ गए, प्रणाम करो, बलि चढ़ाओ, 3 मुर्गे लाओ। भूल की क्षमा देव, देव नाराज हैं, अनर्थ होगा। हमारी भूमि खतरे में, रक्षा करो। लेकिन खून से सींची जाएगी, रक्तपात, तबाही। पंजुरली देव आ गए, प्रणाम करो। भूल की क्षमा दीजिए देव, देवता नाराज हैं, जल्दी करो वरना अनर्थ होगा। देव रक्त मानते नहीं, क्या हो रहा है? तक की आंखों में खून उतरा, कमला को घूरा। तेरा सिंदूर मिटेगा, मातम छाएगा, ना बचेगा जन्म, ना जीवन, ना देव। सबने शांत करने की कोशिश की, लेकिन पूर्वज संकेत दे रहे थे। अगली सुबह भयानक हादसा। रविंद्र लकड़ियां काट रहे हैं। झाड़ी से आहट। कौन है? आगे आओ। मैं रविंद्र, मुखिया हूं। आगे आओ। अगले दिन लाश मिली, पैर उखाड़ा, जीभ गायब, मांस चितरा। जानवर का काम नहीं, कोई प्रेत, भूत कोला की गलती का प्रकोप। तांत्रिक पूजा से देव रुष्ट, बलि मांग रहे। काला जंगल छोड़ो। एक एक कर मौतें, जंगल से लाशें, गांव रातों रात खाली।
3 महीने बाद खनन मशीनें। खनन ठेकेदार राठौड़ और मजदूर जंगल काट रहे। सर, काला जंगल की कहानी में सच्चाई? सच्चाई हो या ना हो, डर के कारण लोगों ने पूरा गांव खाली किया। हमारे लिए तो अच्छा ही है, पानी के भाव सोना मिल गया। इस जंगल के नीचे छिपा खनिज अब हमारा होगा। लोग मारे गए साहब, कोई नहीं बचा। पंजुरल्ली का प्रकोप, देवता का प्रकोप जब आता है तो हरा भरा पेड़ सूख जाता है। राठौड़ हंसता। रात 12 बजे तंबू में सपना। जंगल में घुसना आसान, निकलना मुश्किल। तेरा समय आया। कौन कौन हो तुम? बाहर परछाई, महिला मशीन चला रही, आदमी मिट्टी ढो रहा। कौन कौन हो तुम? अभी इसी वक्त सामने आओ, वरना अच्छा नहीं होगा। यहां काम मेरा है, ये जंगल मेरी साइट है। राठौड़ डरा, मजदूर जगाए। दशमी, ढोल गूंजे, नर्तक नाच रहे। राठौड़ गिरा, पजेस्ट होकर नाचने लगा। सिंदूर लगाओ, जीभ चीरो, मुकुट पहनो, चढ़ाओ देव को भेद। इंसानी मुंड चाहिए, बलि। विक्रम को घूरा। विक्रम, तेरी बलि। तूने मुखिया को मारा, अफवाह फैलाई, तांत्रिक पूजा, देव प्रकोप। आदिवासियों को मारा, जमीन बेचने को मजबूर किया। पंजुरली बच्चों का बुरा नहीं करते। तेरी धरती को खून से सींचा तूने। राठौड़ बेहोश। होश आया, विक्रम मरा। राठौड़ भागा। काम रोको और चलो यहां से। राठौड़ भागा। खुदाई रुकी। आत्माएं शांत। आत्माएं शांत। गांव फिर बसा। आज भी भूत कोला होता है। बेमौत मरे अतृप्त आत्माएं आते हैं, काला जंगल की रक्षा करते। जो लालच में आया वही गया।